यारो धरती के इन जगहों पर है जीरो ग्रेविटी, एकदम स्पेस जैसा। रिवर्स वाटरफॉल कावलेसद नाम का एक मिस्टीरियस जगह जिसे रिवर्स वाटरफॉल के नाम से भी जाना जाता है। यहाँ के झरने नीचे गिरने के बजाय ऊपर की तरफ बढ़ता है। मैग्नेटिक हिल ये एक ऐसी जगह है जहाँ पे गाड़ियाँ अपने आप 20 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से ऊपर की तरफ चलती जाती है। सांता क्रूज मिस्ट्री स्पॉट अमेरिका के इस जगह पर अगर आप किसी कमरे में पानी को गिराएंगे तो पानी जमीन पर पड़े रहने के बजाय ऊपर की तरफ जाता है। स्पूक हिल फ्लोरिडा के इस जगह पे कारें अपने आप ही पहाड़ी की तरफ खींची चली जाती हैं। ऐसे ही रहस्यमयी जगहों के लिए कमेंट जरूर करें।